हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब अच्छे होंगे। आज हम जर्नी होने वाली है जवाई बांध से अहमदाबाद के बीच में। जो आप जवाई बांध स्टेशन का आप देख सकते हो, अभी हमारी जर्नी होगी दोस्तों बेंगलोर। इसका गाड़ी नंबर है 06-707, जो कि अहमदाबाद में खत्म हो गया। अभी आने वाले किसी टाइम में उसके बाद चलो जर्नी शुरू करेंगे। उसके बाद आपको कई स्टेट एंड न्यूज़ आगे देखने को मिलेगी। ठीक है, तो लाइन पर बनी हुई है जर्नी शुरू। ये सामने आपको का पहाड़ दिखाई दे रहा है। सामने जो पहाड़ दिखाई दे रहे हैं वो खामदेश्वर महादेव का पहाड़ है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ गाड़ी का। स्टेशन को स्किप करते हुए और सामने जो दृश्य दिखाई दे रहा है वो सीमेंट की फैक्ट्री है, JK लक्ष्मी सीमेंट। अभी हमारी ट्रेन स्वरूपगंज स्टेशन को स्किप कर रही है। सामने जो आपको लाइन दिखाई दे रही है वो DFC की लाइन है, वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर, जिसमें मालगाड़ी का भी संचालन हो रहा है। सामने जो पहाड़ है वो भांग का पहाड़ है। यहाँ से आप डायरेक्ट स्टेशन जाते 20 किलोमीटर दूर है भांग। सामने बादल होने की वजह से पहाड़ नहीं दिखा देगा, जैसे यहाँ से सामने दिखा देगा। आ चुके हैं आबू रोड स्टेशन। यहाँ पर प्रसिद्ध की बात करें तो यहाँ पर आबू की रबड़ी प्रसिद्ध है, तो आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं। गुजरात राज्य में प्रवेश करते हुए बेंगलोर एक्सप्रेस गुजरात राज्य में प्रवेश एंटर बाय गुजरात स्टेट। अब हमने गुजरात स्टेट में प्रवेश कर चुके हैं। बनासकांठा नदी को स्किप करते हुए बनासकांठा नदी
पालनपुर गुजरात। ये दृश्य आपको पालनपुर के नज़दीक का दिखाई दे रहा है। न्यू पालनपुर वैक्सीन डेडिकेटेड है कोऑर्डिनेटर की लाइन ये न्यू पालनपुर तक क्लियर हो चुकी है, पूरी तरह से कंप्लीट हो चुकी है। यहाँ पर ये प्लेटफॉर्म बनाया गया है गाड़ी देखने के लिए। अभी तक विद्युतीकरण लाइन का काम बाकी है, चल रहा है। चितपुर को स्किप करते हुए जोधपुर बेंगलोर पूर्व में यह गाड़ी यहाँ रुकती थी। स्पेशल कोविड-19 में अब स्टॉप बंद कर दिया। से एबव की स्पीड में कर रही है स्किप। पूर्व में यह गाड़ी यहाँ पर रुकती थी, अब ठहरा बंद कर दिया। इंडिया स्टेशन पर अहमदाबाद गोरखपुर एक्सप्रेस में जोधपुर बेंगलोर से 09 अहमदाबाद गोरखपुर एक्सप्रेस। पूरी अजमेर एक्सप्रेस 02033 पूरी अजमेर एक्सप्रेस जोधपुर बेंगलोर एक्सप्रेस को 6 बांधू मोसुदाव। भगत की स्टेशन पर ऑन बोर्ड अराइवल जोधपुर बेंगलोर एक्सप्रेस 06507 मेहसाना स्टेशन पर।
उसके ऊपर सामान नहीं है।